नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल कार डॉक्टर के साथ बने रहिए। मैं आज आपको बताऊंगा कि गाड़ी में मिस फायरिंग है, यानी कि मिसिंग कर रही है तो कैसे पता चले करें। ये देखिए, सबसे पहले हम गाड़ी की साउंड से ही पता कर लेते हैं। मतलब एक रेगुलर गति में आवाज़ आ रही है और एक आवाज़ आ रही है बुर बंद हो जाती, फिर बंद हो जाती। सुनिए, और अगर ये रेगुलर आवाज़ आ रही है जैसे ऐसे, तो इस केस में मिस फायरिंग नहीं है। और अगर रुक रुक के आवाज़ आ रही है और पूरा इंजन वाइब्रेशन कर रहा है जैसे ये कर रहा है देखो, तो इस केस में गाड़ी में मिसिंग है। और यहाँ पर आरपीएम भी फ्लैक्चुएट करेगा, बट इसमें आरपीएम होता नहीं है, नहीं तो इसमें आरपीएम भी फ्लैक्चुएट करता है। सुन लीजिएगा, इसके साइलेंसर से भी पता लग जाएगा, हवा रुक रुक कर आएगी। तो रेगुलर यदि एयर आ रही है, मतलब रेगुलर हवा आ रही है, तो उस केस में मिसिंग नहीं होती। अगर रुक रुक कर आवाज़ आ रही है और पूरा इंजन हिल रहा है, तो उस केस में गाड़ी में मिसिंग होती है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, हरे कृष्ण।